viewers, I am Dr. Waris Iqbal, CBP chiropractor expert, and you are watching my channel Vertebra Problem. व्यूवर्स, आज हमारे साथ एक और नए पेशेंट आए हुए हैं जिनका नाम राज मोहम्मद है। ये डहोत्रा अड्डे से आए हैं और ये इनको कमर में, गर्दन में और लोअर बैक में तकलीफ़ थी। ये अपने बारे में बताएंगे इनको क्या तकलीफ़ थी और इन्होंने कहाँ कहाँ से इलाज करवाए। जी सर, आप अपने बारे में बताएं, आप कहाँ से आए हैं? सर जी, मैं डहोत्रा से आया हूँ। जी जी। तो सर काफ़ी अरसे से मुझे कमर, गर्दन और जो बैक साइड पे वहाँ पे तकलीफ हो रही थी। जी जी। तो मैंने इलाज तो बहुत करवाया, काफ़ी इलाज काफ़ी जगहों से करवाया, लेकिन मुझे वो रिजल्ट नहीं मिल रहा था जो वो आपकी जगह पे आके मुझे मिला है इस चीज़ से। अभी तो मेरा दूसरा स्टेप है। पहले स्टेप पे मुझे इतना फील हो रहा है कि यार मुझे वो चीज़ महसूस नहीं हो रही जो पहले होती थी। जो पहले आपको पेन होता था, पेन शरीर वो नहीं होता। वो नहीं हो रहा। अभी आज मेरा दूसरा सेट है, तो इसकी वजह से मैं आया हूँ। तो वो दूसरा सेट थोड़ी टाइम गुजर गया इसमें, जी जी। मेरी लापरवाही की वजह जी से। जी। आपने मुझे हफ्ते का टाइम दिया तो मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ। जी जी। तो इसके लिए सॉरी करता हूँ आपसे सर। और बाकी जो चीज़ मुझे डॉक्टर से नहीं मिली, मुझे वो यहाँ पे मिली है। मेरी कमर का दर्द वो सब कुछ मेरा हल हो गया। अच्छा, क्या कितने अरसे से आपको ये तकलीफ थी? तकरीबन सर ये 4-5 साल से मुझे ये तकलीफ हो रही है। तो आपने इसका कई जगहों से इलाज कई करवाया होगा। जगहों से इलाज, एक्सरे भी कराए, सब कुछ कराया, एमआरआई भी कराया, सब कुछ कराया, लेकिन वो रिजल्ट नहीं जा रहा था। सही है। क्योंकि मुझे डॉक्टर हर कोई अपनी जो उसका तरीका कार था वो समझाता था, वो भी किया है, लेकिन वो रिजल्ट मुझे नहीं आ रहा था उस चीज़ से। तो आज आपका इंशाल्लाह दूसरा ट्रीटमेंट है। जी सर। देखते हैं आपको कितना रिलीफ मिलता है और फिर आपका जौन सा नाम अपना बयान। सीधे ये लो।
ये करो, ढीला छोड़ो। गर्दन पीछे को मेरी तरफ झुका दे। ओके जी सर, आज आपका दूसरा विजिट था और आपको हमने रीसेट किया है, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? सर बड़ा अच्छा वो कर रहा हूँ, महसूस कर रहा हूँ सर। जो पहले पोजीशन थी अब और ही पोजीशन है, तकरीबन 90% मुझे बेस्ट वो मिला है। मुझे सब कुछ वो अच्छा लग रहा है। अब आप वो कैसा महसूस कर रहे हैं? जो सुबह को आप आए थे, मेरे पास तकलीफ थी, आप कैसे महसूस कर रहे हैं? सर वो तकलीफ तो चली गई है सर। ठीक है। जो सुबह मेरी हालत थी सर, जब मैं नमाज पढ़ने सुबह उठा हूँ ना, तो सर मुझसे नमाज नहीं पढ़ी जाती थी, बैठ के मैंने नमाज पढ़ी। लेकिन अभी आपको सामने मैं उठक बैठक भी करवा देता हूँ। जी जी, ये आपके व्यूज भी देख लें, इंशाल्लाह जो भी आएगा उसे शफा ही मिलेगी आज। इंशाल्लाह। आप दूसरे लोगों को क्या पैगाम देना मैं चाहेंगे? तो- अगर किसी को गर्दन में, कमर में या कोई जो सा ना रिब्स के अंदर या नी की प्रॉब्लम हो, तो क्या कायरोप्रैक्टर का इलाज मौसर है कि नहीं? बिल्कुल सर, मुयसर है सर। मैं तो उन लोगों को भी कहना चाहता हूँ जो देख भी रहे हैं जी, और जी। जिनको तकलीफ भी हुई, काफ़ी दवाइयाँ, काफ़ी डॉक्टरों के पास उन्होंने जा भी चुके हैं। जी, जी। उनको भी यही कहना चाहता हूँ कि डॉक्टर साहब के पास आएँ, उनसे अपना इलाज करवाएं, इंशाल्लाह आप बेस्ट होंगे और अच्छा आपको उसका अच्छा वक्त मिलेगा इस चीज़ का। ठीक है सर, अब आप खुश हैं? बड़ी मेहरबानी सर। ओके सर, मेहरबानी, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।